we have listened and understood the poem. But now let's start some activities. First activity, reading is fun. Start the first question. Name the two birds mentioned in the poem. कविता में बताए गए दो पंछियों के नाम बताओ. Names of two birds are Robin and Jay. Now let's start second question. What are the three things that people can't do? अब बताओ ऐसी तीन चीजें जो लोग नहीं कर सकते लेकिन पंछी कर सकते. Three things that people can't do. First thing, they can't grow feathers. Second thing, they can't eat beetles. Third thing, they can't sit on wires. तीन चीजें जो पंछी तो कर सकते लेकिन हम इंसान पीपल नहीं कर सकते. पहली चीज, इंसानों के नहीं उगते हैं पंख. दूसरी चीज, इंसान नहीं खाते कोई कीड़े या भृंग. तीसरी चीज, कोई भी इंसान नहीं बैठ पाते तारों पर. Now come to the third question. What do the birds think about people? बताओ तीसरे प्रश्न में ये पंछी हम इंसान और लोगों के बारे में क्या सोचते हैं? Birds think that the people are very funny creatures because the people are very different from birds in so many aspects. ये birds सोचते हम इंसानों के बारे में कि ये इंसान ये तो बहुत ही मजेदार जीव या जानवर है क्योंकि ये उन बर्ड्स से बहुत ही अलग अलग मायनों में बहुत अलग है. It's talk time. Now you have to imagine what two elephants would say each other about people. Let them talk about what people look like, what they eat, how they walk. You can start your answer. Look at that man's nose, how small it is. आइए हमारे पहले एक्टिविटी में हमें ऐसे इमेजिन करना है कि दो हाथी एक दूसरे से हम इंसानों के बारे में बातें कर रहे हैं. वो इस तरह से बातें कर सकते हैं जैसे कि कैसे दिखते हैं इंसान, क्या खाते होंगे इंसान, कैसे चलते होंगे इंसान. आप आपके उत्तर की शुरुआत कुछ ऐसे कर सकती है. अरे देखो उस इंसान के नाक को, कितनी छोटी है उसकी नाक. लेट्स स्टार्ट और आंसर. Look at the size of the man. He is so small. He eats cooked food and that too in such a small quantities. He walks on two small thin legs. आइए अब देखिए ये दो हाथी क्या क्या बातें कर रहे हमारे बारे में. अरे वो देखो इंसान, अरे वो तो बहुत ही छोटे आकार के हैं. ये तो खाते खाना पकाया हुआ और वो भी बहुत ही कम मात्रा में. और चलते कैसे अपने छोटे छोटे दुबले पतले दो पैरों पे. Let's do second activity. Now find two things which you can do but birds can't do. Tell in the class. आइए अब ढूंढते ऐसी दो चीजें जो आप तो कर सकते हो लेकिन पंछी नहीं कर सकते. कक्षा में बताओ. The two activities that we can do but the birds can't do. We can read and write but the birds can't do. We can think wisely but the birds can't think.
आइए देखें ऐसी दो चीजें जो हम कर सकते लेकिन पंछी नहीं। हम तो लिखते पढ़ते हैं, पंछी नहीं करते। हम तो सोचते हैं अच्छे से, पंछी नहीं सोचते। Let's start our next activity, team time. Welcome to our next activity. Let's make finger puppets. आइए देखते अब हमारी नेक्स्ट एक्टिविटी। लेट्स मेक फिंगर पपेट्स। आओ चलो बनाएं उंगलियों वाली कठपुतलियां। स्टार्ट द एक्टिविटी। ड्रॉ योर फेवरेट बर्ड ऑन अ शीट ऑफ पेपर। कट इट एंड कलर इट। एक पेज पे निकालो आपके फेवरेट पंछी को, काटो उसको और कलर करो अच्छे से। Now take a strip of cloth or paper. आप लो एक पट्टी कपड़े या कागज की। Now paste the picture of the bird you have drawn on it. जो पैरट की पिक्चर आपने बनाई है वो उस स्ट्रिप पे पेस्ट करो। Now tie two ends of the strip to make a roll of it. अब जोड़ दो उस स्ट्रिप के दो एंड्स को उसकी ऐसे रोल बनाने के लिए। नाउ फिक्स द रोल ऑन योर फिंगर्स। अब तैयार हुए रोल को आपके उंगलियों पर फिक्स करो। नाउ योर फिंगर पपेट इज रेडी टू टॉक। अब आपकी एक उंगली वाली कठपुतली है बोलने के लिए तैयार। Now let your puppet fly along with your friend's puppet. अब आपके दोस्त के उंगली वाली कठपुतली के साथ उड़ने दो आपकी उंगली वाली कठपुतली को।